सो हेलो गाइस, वेलकम टू माई ब्लॉग। और आज के इस ब्लॉग में हम अपनी R15 वर्जन 2 का जो एग्जॉस्ट लगा हुआ है एक्रापोविक एग्जॉस्ट, इसकी साउंड चेक कराएंगे डीबी किलर और विदाउट डीबी किलर कैसा साउंड करता है ये चेक करेंगे आज। ये है हमारे बाइक में लगा हुआ एक्रापोविक एग्जॉस्ट, फुल सिस्टम एग्जॉस्ट है, बैंड पाइप के साथ ही लगा हुआ है और इसके अंदर डीबी किलर भी आता है। तो हम इसकी जल्दी से साउंड चेक कराएंगे, एक डीबी किलर के साथ, एक विदाउट डीबी किलर के साथ ये साउंड कैसी करती है वर्जन 2 के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, तो अभी इसमें लगा हुआ है डीबी किलर। अभी हम डीबी किलर वाली साउंड सुनते हैं कैसे साउंड करती है। तो अभी थोड़ा इसको थ्रॉटल दे के देखते हैं ये साउंड कैसा करती है। सो गाइस, बहुत ही ज़्यादा लाउड है। अब इसका जल्दी से चेंज करते हैं, डीबी किलर निकालते हैं इसके अंदर से, फिर देखते हैं विदाउट डीबी किलर ये कैसा साउंड करती है। तो गाइस, डीबी किलर खोलने के लिए यहाँ पे एक नट दिया हुआ है जिसका होल यहाँ से है और ये 5 mm की अलंकी से खुलता है। तो फटाफट से इसको खोलते हैं और इसके साउंड चेक करते हैं विदाउट डीबी किलर कैसा साउंड करती है। तो गाइस, ये है कुछ इसका डीबी किलर जो कि बहुत ही ज़्यादा गंदा हो चुका है और ऐसे अब ये फ्री फ्लो एग्जॉस्ट बन चुका है। तो इसकी जल्दी से साउंड सुनते हैं कैसा साउंड करता है अब विदाउट डीबी किलर। And 3, 2, 1। अब इसको थ्रॉटल देके देखते हैं। बहुत ही ज़्यादा लाउड साउंड है, मेरे तो कान सुन हो गए इसको सुन के। तो गाइस, ऐसा था कुछ साउंड इस एक्रापोविक एग्जॉस्ट का अपनी R15 वर्जन 2 के अंदर। तो आपको कैसी लगी साउंड? अगर अच्छी लगी वीडियो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।